सर आपको ये ATV क्यों पसंद आई? एक्चुअली हम तो बाइक लेने आए थे इसके लिए, बट उसके पैर नहीं पहुंच रहे थे। फिर ट्रायल लिया हमने, देखा, बैठ गया था जाके खुद ही ना, तो ये कंफर्टेबल था इसको चलाने के लिए। देन हम गो थ्रू कर लिया इसके लिए। तो ये आपको बाइक से ज़्यादा अच्छी लगी? हाँ, बाइक से तो अच्छी है। और आपको क्या लगता है ये चला पाएगा नहीं चला पाएगा? सही से करता है, एक्सीलेटर भी सही से करता है, मुझे श्योर है कि चला लेगा ये। आप मुझे एज अ पेरेंट पर्सपेक्टिव बताओ इस ATV के बारे में, क्या ये बच्चों के लिए सही है? बहुत अच्छी चीज़ है, फ्रेंडली हो जाता है बच्चा को, थ्रोटल का पता चल जाएगा कैसे थ्रोटल देना है हमें बाइक का। और नई नई चीज़ें बच्चों को सीखना ही चाहिए। आजकल बच्चे फ़ोन में लग रहे थे जहाँ Bitch, I'm at your neck जैसे मंगलसूत्र, ब्लॉक पे जब स्पिन करूं whip लगे दूसरा। वो कैसी लगी गाड़ी? अच्छी, थैंक यू। थैंक यू ऑफ रोड इंडिया। जंगल कूद रहा बड़ी बेटी